अरे ये गाड़ी कहाँ से आ गई? जल्दी से भाग जाती हूँ, आज तो बच गई। हम लोग यहाँ कैसे आ गए? चलो घर जाकर कैमरा में देखते हैं। अरे ये क्या, हम लोग तो अपने आप चले गए थे। चलो अब एक काम करती हूँ, गेट को लॉक कर देती हूँ और चाबी इसको खिला देती हूँ। अरे ये क्या, हम लोग बाहर कैसे आ गए? हमारे गेट को क्या हो गया? चलो दोबारा कैमरा चेक करते हैं। अरे ये क्या, हम लोग फिर से अपने आप चले गए। चलो इस बार एक काम करती हूँ, हाथों को कुर्सी से बांध लेती हूँ। अरे ये क्या, हम लोग जेल में कैसे आ गए? तो ये सब इसका काम था।